हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं आपका दोस्त राहुल आश्रम से। आज मेरे पास एक गाड़ी आया है, किया सेल्टोस। मॉडल है 2022, वॉल मॉडल है। तो इसमें कस्टमर का कंसर्न है, जब हेडलाइट कार में जब हेडलाइट ऑन करने के बाद जब हम लोग हाई बीम या लो बीम पर दे रहे, तब हेडलाइट से एक साउंड आ रहा है। तो कस्टमर ने बोले ये चेक करने के लिए मेरे को, तो मैंने चेक किया साउंड को। तो ये जो साउंड था पहले, बाद में मैं आप लोगों को बोलूँगा ये क्या साउंड है। पहले चलिए देख लेते साउंड कैसे कर रहा है, हाई बीम या लो बीम पर जब दे रहे। चलिए देखते हैं। देखिए साउंड कुछ इस तरीके का साउंड आ रहा है। हेडलाइट ऑन करने के बाद जब हाई बीम या लो बीम पर दे रहे, अपर या डिपर पर दे रहे, तब ये साउंड आ रहा है। तो ये साउंड किस लिए आ रहा है मैं बाद में बताऊंगा। तो पहले देख लीजिए साउंड कैसा है, क्योंकि यहाँ पे मैं हाई बीम और लो बीम पर दे रहा हूँ। देखिए हेडलाइट पे जो साउंड कर रहा है, ये नॉर्मली ऐसे ही करता है। वो किया के जितने भी वॉल मॉडल सेल्टोस है, इसमें नॉर्मली ये कोई साउंड नहीं है। इसका हेडलाइट का अंदर एक एक्चुएटर रहता है। जब हम लोग हाई बीम या लो बीम पर दे रहे हैं इसको, तब ये साउंड करता है। अपर से या डिपर तक जब जाता है हेडलाइट, तब ये साउंड करता है। तो कस्टमर ने मेरे बात पर विश्वास नहीं किया, तो मैंने दूसरा गाड़ी पर इनको ये जो साउंड कर रहा था हेडलाइट अपर या डिपर पर, तो मैंने इनको देखा, तब कस्टमर को ये विश्वास आया। तो अगर आप लोगों का भी सेल्टोस गाड़ी है तो आप लोग भी चेक कर सकते हैं, ऐसे ही साउंड आता है हेडलाइट से जब हम लोग हाई बीम या लो बीम पर दे रहे। सिर्फ जो हेलोजन वाला आपका हेडलाइट रहेगा, जो जिसमें आपका एलईडी अभी का 2024 का जो एलईडी हेडलाइट है, इसमें ऐसा साउंड नहीं है। सिर्फ वॉल मॉडल में आप लोगों को ये साउंड मिलेगा। तो ये अगर आप लोगों को ऐसा साउंड मिल रहा है तो आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। ये साउंड नॉर्मल है साउंड। और ये साउंड लेके किसी को, आप किसी भी टेक्नीशियन को ना दिखाए, और इस पर कुछ छेड़खानी भी ना करें। ये साउंड जो साउंड है ये नॉर्मल साउंड है। तो ये हम लोगों ने दूसरा गाड़ी का नया हेडलाइट लेके भी आपका कस्टमर को हम लोगों ने आप हाई बीम या लो बीम पर दे के कस्टमर को हम लोगों ने नया हेडलाइट पर भी इनको दिखाए थे हम लोगों ने। तो ये साउंड नॉर्मल है। इसमें कोई टेंशन नहीं लेना है। जब आप ड्राइव करेंगे तब आपको ये साउंड नहीं मिलेगा। तो ये ऐसे ही ज़्यादा नहीं करता है, थोड़ा साउंड करता है इसमें। तो ये एक्चुएटर का साउंड है। अगर आप लोगों को किया कार से रिलेटेड कुछ भी फीचर्स के बारे में या मैकेनिकल कुछ भी जानना हो, तो मेरे वीडियो पर आप लोग कमेंट कर सकते। मैं आप लोगों का कमेंट के ज़रिए से मैं आप लोगों का मदद कर दूंगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। इसी नाम से मेरा फेसबुक पेज भी है। पेज पर अगर देख रहे हैं तो पेज को भी फॉलो कर दीजिएगा। थैंक यू।